अलैक आज का जो मेरा टॉपिक है ना वो ये है कि आप भी कुछ ज़िंदगी में करना चाहते होंगे आप उन लोगों में से होंगे मुझे यकीन है यकीन है कि आप कुछ करना चाहते होंगे कुछ कमाना चाहते होंगे कुछ ज़्यादा कमाना चाहते होंगे आप मेहनत करना करते होंगे लेकिन आपको मेहनत सही ट्रैक्शन में नहीं जाती होगी तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है मैं आपके लिए बना रहा हूँ क्योंकि मैं खुद ऑनलाइन अर्निंग करना चाहता था बहुत कोशिशें बहुत कोशिशें की तब जाके मुझे एक प्लेटफार्म मिला एक मिला फिर दूसरा मिला फिर तीसरा इस तरह करके अच्छे अच्छे प्लेटफार्म मौजूद हैं ऑनलाइन लेकिन हम बहुत अक्सर धोखा खाया मैंने किन से ये बहुत सारी वीडियो देखी एक ने बताया ये बना लो इस पर साइनअप कर लो इसका ये काम कर लो तो आपको आप बड़े कामयाब हो जाएंगे बड़े पैसे मिलेंगे वो कर लिया काम हो गया तो पैसे ही नहीं आए पैसे आए ही नहीं एक टक्का भी नहीं आया और वो उधर ही खड़े हुए हैं अकाउंट के अंदर मौजूद है तो ये जो सकैम होते हैं ये वेबसाइट्स होती हैं अक्सर ज़्यादातर जो हैं, होती हैं वो फ्रॉड होती हैं इनसे बचें मैंने इसीलिए वीडियो बनाई है ताकि आपको पहले बता दूं कि मैं चैनल क्यों बना रहा हूं इसलिए बना रहा हूं कि मैं सही गाइडलाइन भी दे सकूँ लोगों को लोगों को पता ही नहीं है वो देख लेते हैं काम करते हैं पैसे नहीं मिलते मेहनत भी कर लेते हैं काम में पैसे नहीं मिलते क्यों नहीं मिलते पता नहीं वो फ्रॉड होता है इस टाइम होता है उन्होंने बनाई इसलिए होता है कि हमारे पास ट्रैफिक आ जाए ट्रैफिक क्योंकि हर किसी को अर्निंग की ज़रूरत होती है पैसों की ज़रूरत होती है काम कर का लेते हैं पैकेज लगा लेते हैं लेकिन पैसे बिल्कुल भी नहीं मिलते ये दो मिनट की वीडियो मैं बना रहा हूँ आपको इंट्रोडक्शन करने के लिए कि मैंने अपना चैनल बनाया किस लिए था अब आपको मैं बताता हूँ कि जो मैं वीडियो आज की अपलोड करने वाला हूँ उसके बारे में वो वीडियो आप देखें आपको बहुत फ़ायदा होगा प्रिया इंसान का जो लफ्ज़ है ना वो निशान से निकला निशान का मतलब होता है भूल जाना भूलने की बीमारी अब इंसान को जो होती है वो भूलने की बीमारी होती है वो भूल जाता है कि वो उसका क्या गोल है उसका क्या मकसद है ज़िंदगी कौन सी कैसे जीनी है क्या करना है कैसे कमाना है वो भूलता है ये इसका मक, मसला है इंसान का यह कभी इसका फ़ायदा भी है कि इसको मुश्किल कभी कभी भूल भी जाती हैं अब जो बार बार जो है ना ये चीज़ें आपने याद रखनी होती हैं अपने लिखनी होती हैं डायरी में या अपने मोबाइल में लगानी होती हैं लिखनी होती हैं इनको पढ़ता है, पढ़ना होता है शाम को सुबह को जब टाइम मिले तो पढ़ेंगे तो आप इनको कामयाब हो जाएंगे अगर नहीं पढ़ेंगे तो इसी तरह बस अगर आपको याद ही नहीं होंगे आपका मकसद तो फिर आप क्या करेंगे आप बताएं आप नहीं कुछ कुछ नहीं कर सकते लिहाजा आपको सबसे अहम चीज़ें जो हैं वो याद होनी चाहिए याद होंगी तो फिर आप कामयाब हो जाएंगे आप आते बताए वीडियो में पहले पहले जो है ज़िंदगी में ख्वाबों को हकीकत बनाने के राज अब ज़िंदगी में ख्वाबों को हकीकत बनाने के कौन से राज होते हैं ये बहुत अहम बात है ये आज आपको बताने वाला हूँ ये आपको इतनी अहम चीज़ है कि आपने इस पर तवज्जो से सुनना है बिल्कुल तवज्जो से अब सबसे पहली जो इसमें होते ज़िंदगी में, हो में ख्वाबों को हकीकत बनाने के राज जो हैं है सबसे पहला राज जो होगा वो ये है कि आपने अपना गोल लिखना है या अपना गोल लिखना है कि आपको क्या चाहिए मकसद लिखना है कि आपको क्या चाहिए ज़िंदगी में या ज़िंदगी से क्या चाहिए या ज़िंदगी में क्या चाहिए दोनों ही अलग बातें आपको क्या क्या चाहिए अब दूसरी जो उसके लिए अहम चीज़ है वो ये है कि आपने काम कैसे करना है और काम क्या करना है कि आपका वो मक़सद पूरा हो जाए अब उसके लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी प्लानिंग की दूसरी चीज़ क्या होगी प्लानिंग प्लानिंग आपने पूरा प्लान करना है कि आपने कौन सा काम करना है कैसे करना है इस तरह आप अब इसमें जो नेक्स्ट आती है ना वो ये है कि आपने प्लान भी बना लिया आप क्या करना है एक्शन लेना है अमल करना है अमल करोगे उसके लिए ज़रूरी होती है मोटिवेशन मोटिवेशन आपको इसी चैनल से मिलेगी इसी चैनल से आपको टेक्निक्स मिलेंगी और आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छी टिप देने वाला हूँ जो मैं आपको इसी वीडियो में किसी ना किसी जगह पर देूँगा एक अहम टिप उधर मैं बताऊँगा भी ये अहम टिप अभी देने वाला हूँ तो वो आपने याद रखनी है इतनी अहम है कि वो आपकी ज़िंदगी बदल के रख देगी अच्छा जी फिर आ जाते हैं एक्शन पर नेक्स्ट जो पार्ट है एक्शन है एक्शन पे आप अमल करेंगे तो कामयाब होंगे एक्शन ही नहीं लेंगे तो आप कुछ नहीं करेंगे मिसाल के तौर तो पर आप एक्शन है एक्शन आपने ले लिया या लेने से पहले आप डर गए कि मेरे पास तो स्किल नहीं है मेरे पास तो नॉलेज नहीं है मेरे पास तो ये चीज़ नहीं है मेरे पास तो सरकमस्टांस नहीं है हालात अच्छे नहीं हैं मौाक़े नहीं है ये नहीं है वो नहीं है ये दिमाग आपका बताएगा ये आपको जा लोग आपको बताएंगे कि आपके पास कुछ भी नहीं है माल नहीं है पैसा नहीं है तो कुछ नहीं भी नहीं है तो आप नहीं कर सकेंगे नहीं करते आप अगर छोड़ देते हैं तो फिर बेड़ा गर्क हो जाएगा नहीं इसके बाद आपने एक्शन लेने के बाद आपने स्किल सीखनी है किस पे फोकस करना है स्किल सेट पे स्किल सेट सीखना है इलम हासिल करना है किताबें पढ़नी है फिर आप कामयाब हो जाएंगे अगर नहीं होते इसके बाद भी नहीं होते तो किताबों में क्या लिखा हुआ है ट्राई एट ट्राई अगेन अगर पहली बफ बात नहीं हुए दूसरी कोशिश करेंगे फिर आपको पता चलेगा आपने कहाँ पर गलती की थी ठीक है अब इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो इससे भी अहम है उसको क्या कहते हैं परजिस्टेंस। है। परजिस्टेंस है। मतलब मुस्किल मिजाजी अब आप आपने मुस्तिल मिजाजी से वो काम करना है काम करना है काम को छोड़ना नहीं है काम करोगे तो कामयाब हो जाओगे काम अब अब जी नेक्स्ट जो है ना वो है मुश्किल को पार करने के हमेशा के जो मखसूस तरीके रहे हैं कामयाब लोगों के वो कौन से रहे हैं अगर ज़िंदगी में तमाम जो कामयाब लोग हैं वो भी नाकाम होते होंगे उनको भी मुश्किल आती होंगी तो वो कैसे कामयाब हो जाते होंगे ये सवाल आपको आता होगा अब इसके जो जवाब है न वो बहुत ही अहम है उस गौर से सुनने वाली बात है क्योंकि अगर आपने भी कामयाब होना है तो रास्ता वही होगा उन्हीं का होगा एक ही होगा कोई शार्ट कट नहीं है शॉर्टकट कट नहीं होता ज़िंदगी में ये याद रखना है आपने अब आते हैं जी उनका तरीका क्या होता है उनके तरीके कौन से होते हैं उनका ये होता है सब्र करते हैं वो वो उसके ऊपर डटे रहते हैं कामयाब होने तक उस तरीके पे डटे रहते हैं डटे रहते हैं आखिरकार वो कामयाब हो जाते हैं अब उनको तनकीद भी होती है लोगों की तनकीद होती है बर्दाश्त करते हैं वो वो ये नहीं देखते कि लोगों ने मुझे तनकीद की है ज्यादा मैं ये छोड़ देता हूँ क्योंकि लोग ज़्यादा अक्लमंद हो गए हैं नहीं वो कहते हैं कि नहीं हम मैं जो जानता हूँ मैं जो मानता हूँ जो दिल मेरा मानता है दिमाग मेरा मानता है वो वो ठीक है ये जो लोग कह रहे हैं इनको कुछ पता नहीं है इनको इस फील्ड का ताल्लुक इस फील्ड से ताल्लुक ही नहीं है लिहाजा इनको कुछ भी मालूम नहीं है इसलिए वो जो है वो उस काम पर डटे रहते हैं आप आते हैं जी नेक्स्ट खुद को तरक्की देने और मकसद तक पहुँचने के लिए हमवार रहा हमवार रहा कौन सी होती है ये जो है हमवार रहा कभी भी नहीं होती ये आपने याद रखना है हमें लगता है कि हम ऐसा कर लेंगे पढ़ लेंगे तो नौकरी मिल जाएगी अगर नौकरी नहीं मिलती अगर आपको कामयाब होना है तो कामयाब होने के लिए हमार रहा नहीं ढूंढनी आपने आपने वही रात ढूँढनी जो ठीक हो जो सही हो ता चाहे जितनी भी आड़ी टेढ़ी हो जिंदगी ऐसी सीधी शादी नहीं होती कि आपने एक ही रास्ते पे चलने जाना है तो आपको कामयाबी मिल जाएगी मसला पहले क्या कहते थे ये पाँचवीं पढ़ लो पाँचवी पंजाब बोर्ड में पाँचवीं जो है कम बोर्ड का पेपर होता है इसमें जो कामयाब होगा उसकी बेस बन जाएगी बेस बन गई थी पाँचवीं पास कर गए अब आगे जी छठी पे छी ये तो अच्छी है छठी में भी नंबर अच्छे ले लो फर्स्ट आ जाओ सेकंड आ जाओ ये अच्छे नंबर ले लो उसमें भी बेस बन रही है सातवीं सातवीं में भी यही कहा कि इसमें भी अच्छे नंबर ले लो इसकी बेस बेस बन जाएगी अब बेस तो बन गई है लेकिन सातवीं आठवीं आठवीं की भी बेस बन रही है ये तो बेस है जी मैट्रिक पे फिर इतना फोकस दिया इतना फोकस दिया कि ये तो मैट्रिक में जो बहुत ही अहम है मैट्रिक के बाद तो आपने दाखला देना है इंटर करनी है इंटर के लिए तो मैट्रिक अहम है अब मैट्रिक कर ली फिर इंटर के लिए वो अहम हो गई इंटर इंटर यूनिवर्सिटी जाने के लिए ये तो और भी अहम है तो ये भी अहम हो गई इंटर कर ली इंटर के बाद फिर क्या हुआ अब यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी के बाद तो आप लोगों को मिलनी है यूनिवर्सिटी अहम है इतनी अहम है के बाद ही बहुत अहम है अब यूनिवर्सिटी भी हो गई कामयाब हो गए यूनिवर्सिटी से जॉब नहीं मिली फिर फिर क्या करें आप यही जो है ना हम वार रहा नहीं ढूंढ गई ठीक है मुश्किल का मुकाबला करना है डट जाना है कामयाब हो कामयाब हो जाओगे आगे जी इस सफ़र का हिस्सा बने और ख़ुद को बेहद करें अब आपने इस सफ़र का हिस्सा बनना है वो कैसे बनना है आपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियोस को लाइक कर देना है वीडियो देखें इन इनसे इन, इन इंस्पायर हों मोटिवेट हों और काम पे लग जाए काम करें जब काम पे स्टक हो जाए फिर आगे वीडियो देख लें फिर आपको मोटिवेशन मिल जाएगी तो ये होती है अपनी स्ट्रैटी ठीक है एक तो आपने अपने पास कलम पेन रखना है कापी पेंसिल रखनी है लाजमी अगर नहीं रखते तो मोबाइल में लिखें लिखने की आदत डालेंगे तो फिर तो कामयाब होंगे वरना मुश्किल होगा बहुत ज़्यादा और अब आखिर में जो है अपने ख्वाबों को हकीकत बनाएं अब खॉबों को हकीकत कैसे बनाएंगे खवाबों को हकीकत बनाने के लिए आपको चाहिए खाब को याद रखें खावा आपको याद रखेंगे तो फिर तो मेहनत होगी ख़्वाब को याद नहीं रखेंगे फिर मेहनत कैसे करेगा बता जब याद ही नहीं है कोई चीज़ उसको ये भी नहीं पता कि जाना मैंने कहा है तो वो क्या करेगा मुझे पता है कुछ भी नहीं करेगा मेहनत नहीं करेगा उससे होगा ही नहीं बस वो ऐसे ही गुजारा करता रहेगा आप आते हैं मैंने जो बात की थी वीडियो के शुरू में कि मैं आपको टिप बताऊंगा अब टिप जो है वो बहुत अहम है लिहाजा मैं अभी बता देता हूँ आपका टाइम वेस्ट नहीं करता उसका नाम है जी टिप गोल्स के ऊपर है ये जो है वो उसका नाम है एस एम ए आर टी ये आप कहीं लेंथ लें एस से है स्पेसिफिक एम से है ए से अचीवेबल आर से है के आपने आर से बनता है और टी से है टाइम बाउंड इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लें ना तो ये आपने अपने पास याद रख लें लिख लें और इसको याद रखें ऐसे गोल्स आपने बनाने ये गोल बनाने की टिप है आप अगर इस पर फोकस करेंगे इस पर काम करेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा अब थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ ऐसे जो स्पेसिफिक है वो आपका ख़ास होना चाहिए आपके लिए ख़ास होना चाहिए कि आपने करना है स्पेसिफिक आप आ गया जी मैरेबल ये है कि आप इसको पैमैश कर सकते हैं इसकी मैयर कमेंट कर सकते हैं कि ये कितना देर ले ले, ले, कितना काम करना पड़ेगा इस तरह इसको मयरेबल कहते हैं फिर आ जाता है फिर इस है अचीवेबल अचीवेबल क्या मतलब होता है कि ये आप तो हासिल कर सकते हैं इसको कह है इसको कहते हैं अचीवेबल अचीवेबल मना इसको कितना ये हासिल कर सकते हैं आप हाँ जी कर सकते हैं फिर ठीक है लिख लें इसको अब अचीवेबल आर आर से क्या मतलब है रेलिवेंट ये आपकी फ़ील्ड के रेलीवेंट होना चाहिए आप जिसमें कामयाब होना चाहते हैं जिसमें आपके स्किल्स हैं उसके उसके रेलिमेंट होना चाहिए अब लास्ट में जो टाइम पाउंड है इसका मतलब है कि आपने टाइम लाजमी लिखना है कि इसको कितना टाइम में आपने कम्प्लीट करना है ये कहते हैं इसको मुकम्मल टाइम पाउंड टाइम बाउंड आपने के एक साल का है दो साल का है पाँच साल का है हफ्ते का है दो हफ्तों का है एक दिन का है तो ये आपने इन चीज़ों पर शुरू फोकस करना है ये आपकी टिप दीजिए आपकी वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया और आकर में लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा शुक्रिया